हेलो फ्रेंड्स। रिसेंटली मैंने अमेज़न से ये मिनी रिंग लाइट ऑर्डर किया। कोको तो कब से इसे खोलने के लिए परेशान है। तो आइए बिना वेट किए जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अपनी इस खानदानी तलवार से इस बॉक्स को फाड़ते हुए हमें मिला ये छोटू सा बॉक्स। इसके अंदर है एक क्यूट सा रिंग लाइट और एक चार्जिंग केबल। इसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में सेट करके फ़ोटो खींचना या वीडियो बना सकते हैं। ये जितना छोटा है, इसे यूज़ करना उतना ही सिंपल है। इसमें लाइट्स के 3 लेवल्स हैं जो कि ब्राइटनेस को बढ़ाने और घटाने का काम करते हैं। दोस्तों, ये बहुत सही आइटम है और मुझे मिला है सिर्फ़ ₹299 में।